और दोस्तों हमारे YouTube चैनल ऑटोमेटिक सॉल्यूशन में आपका स्वागत है। आज जो मेरे पास गाड़ी है रेनो का क्यूट गाड़ी है और गाड़ी में कंसर्न है स्टार्टिंग प्रॉब्लम। तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो हम इसका डायग्नोज करते हैं और कैसे डायग्नोज करते हैं प्रोसेस टू प्रोसेस आपको बताऊंगा मैं। तो ये रेनो का क्यूट गाड़ी है और मैं आपके सामने इसका प्रॉब्लम चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम इसका चेक करेंगे, क्रैंक करेंगे। तो मैं क्रैंक कर रहा हूँ बट स्टार्ट नहीं हो रहा है, आप देख सकते हो। इधर मीटर का व्यू भी दिखा देता हूँ। वापस स्विच ऑफ करके मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। तो इस प्रॉब्लम को फाइंड करने के लिए हमें कैसे कंफर्म करें कि ये मेरा वायरिंग का इशू है या सेल्फ का इशू है या मेरा बैटरी का इशू है। तो इसी कंसर्न के लिए कई गाड़ियाँ आती है, तो इस कंसर्न को कैसे रिजोल्व करें। तो प्रोसेस टू प्रोसेस हम चेक करेंगे। तो सबसे पहले मैं इसका आपका बैटरी का वोल्टेज चेक करना है, जो कि मैं बैटरी वोल्टेज आपको दिखाऊंगा वीडियो के अंदर। फिर इसका जो स्टार्टर का फ्यूज़ है वो स्टार्टर का फ्यूज़ चेक करेंगे और फिर स्टार्टर पे जो सप्लाई आ रहा है नहीं आ रहा सोलोनाइड के ऊपर वो चेक करूँगा। और फिर जो डायग्नोज होगा वो डायग्नोज में आपको बताऊँगा कि इसमें क्या फॉल्ट है और कैसे हम इसको डायग्नोज प्रोसेस टू प्रोसेस कर सकते हैं। तो बहुत ही ईजी वे तरीके से करना है। सबसे पहले अपन को ये की बैरल को चेक करना है कि की बैरल पूरा मूव कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो इस कंडीशन में मेरा फर्स्ट स्टेप में मेरा पूरा कंप्लीटली मूव कर रहा है, क्योंकि 4 स्टेप होता है इसमें। ऑफ कंडीशन, एसीसी, ऑन और स्टार्ट। तो मेरा सारे पोजीशंस वर्किंग कर रहा है, ये पहले सबसे पहले नोट करना है। दूसरा कंडीशन मेरा मीटर्स में चेक करना है कि मेरा कोई लाइट आ रहा है या नहीं आ रहा। कई बार कई लाइट्स सिम्बलाइजर वगैरह की नहीं आएगी, तो कई बार क्रैंक नहीं करता है, तो उस वजह से भी प्रॉब्लम होता है। तो मेरा ओबीडी लाइट भी आ रहा है इसके अंदर। तो ऐसे प्रोसेस टू प्रोसेस हमको काम करना है। नेक्स्ट मेरा रहेगा जो बैटरी का वोल्टेज चेक करवाऊंगा मैं आपको कि बैटरी का वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो मेरे को इसमें अब क्या चेक करना है, इसमें पहले मेरे को बैटरी का वोल्टेज चेक करना है कि मेरा बैटरी डिस तो नहीं है। तो अभी आप यहाँ भी चेक कर सकते हो कि लाइट पूरा प्रॉपर ऑन हो रहा है नहीं हो रहा है। यहाँ पता नहीं लगता तो हॉर्न बजा के देख सकते हो, वाइपर चला के देख सकते हो, हेडलाइट से चेक कर सकते हो। और सबसे बेस्ट जो तरीका है, सबसे बढ़िया, वो मल्टीमीटर से बैटरी का वोल्टेज चेक करना है। तो मैं सबसे पहले बैटरी का वोल्टेज दिखा देता हूँ आपको। तो आप देख सकते हो मेरा बैटरी का वोल्टेज प्रॉपर है, क्योंकि 12.5 वोल्टेज होता है बैटरी का, वो कम्प्लीटली है। तो मेरा बैटरी का कोई इशू नहीं है, बैटरी मेरा प्रॉपर है। और ज़्यादा आप यहाँ पर डेट भी चेक कर सकते हो, मैन्युफैक्चर की डेट, इससे भी पता लग जाता है। तो बैटरी इज़ गुड है। तो अब इसको कैसे कंफर्म करें, तो मेरा जो नेक्स्ट स्टेप रहेगा वो फ्यूज़ चेक करना रहेगा कि सेल्फ का फ्यूज़ तो उसमें बर्न नहीं है। तो सेल्फ का फ्यूज़ अपन चेक कर लेते हैं एक बार। सेल्फ की फ्यूज़ चेक करने पर ही पता लगेगा। तो जो मेरा नेक्स्ट प्रोसेस रहेगा वो फ्यूज़ चेक करना रहेगा। तो इसका जो स्टार्टर मोटर का जो फ्यूज़ का लोकेशन है वो ये है, 30 एम्पीयर का फ्यूज़ है, आप देख सकते हो। तो मैं इसको एक बार रिमूव करके आपको वीडियो में दिखाऊंगा कि ये मेरा कहीं डैमेज तो नहीं है। तो इसको निकाल लेते हैं एक बार। तो एक बार अपन स्टार्टर मोटर का ये फ्यूज़ चेक कर लेते हैं कि ये कंडीशन कैसा है, इसका सही है या नहीं है। तो आप देख सकते हो इसका कंडीशन मैं दिखा देता हूँ आपको। कंडीशन बिल्कुल गुड है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो स्टार्टर मोटर का फ्यूज़ के वहाँ पे कंडीशन भी दिखा देता हूँ, क्योंकि कंडीशन थोड़ा सा बर्न हो रखा है। शायद हो सकता है सेल्फ लोड लेके जलाओ उस समय बर्न हुआ हो और बाहर मार्केट में चेक करवाओ। तो ऐसे फ्यूज़ तो इसका ओरिजिनल है जो कंपनी के साथ में आता है, 30 एम्पीयर का फ्यूज़ है। तो ये मेरा फ्यूज़ भी जो ओके है, तो फ्यूज़ इज ओके है। तो फ्यूज़ के बाद में मेरा जो नेक्स्ट रहेगा चेक करने का, तो फ्यूज़ भी पावर सप्लाई चेक करना रहेगा कि यहाँ पर फ्यूज़ भी पावर सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा। हो सकता है जो मेरा इग्निशन की बैरल से यहाँ पर सप्लाई आ ही नहीं रहा हो, तो ये भी चेक करना होता है। तो एक मेरा प्रोब यहाँ पे लगाऊंगा और दूसरा ग्राउंड करूँगा, तो यहाँ वोल्टेज आना चाहिए, क्योंकि सप्लाई का यहाँ तक का कंफर्म हो जाएगा कि यहाँ तक सप्लाई आ रहा है नहीं आ रहा। तो ये मेरा स्टार्टर मोटर का फ्यूज़ है। ये क्रैक होने के बाद भी सेल्फ नहीं लेगा गाड़ी, जो कि इस कंडीशन में नहीं ले रहा है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ। एक मेरे को एक प्रोब मल्टीमीटर की फ्यूज़ पे लगाना है, दूसरा ग्राउंड करना है और उधर से क्रैंक करो। तो क्रैंक करते ही मेरा यहाँ अगर प्रॉपर वोल्टेज आ रहा है तो मेरा पावर सप्लाई इज़ गुड है। वापस से ऑफ करके स्टार्ट करो, तो आप देख सकते हो यहाँ पावर सप्लाई प्रॉपर आ रहा है। तो पावर सप्लाई का कोई भी इशू नहीं है। तो मेरा जो नेक्स्ट थर्ड जो वाला जो स्टेप रहेगा वो मेरा आगे इंजन कंपार्टमेंट में रहेगा, क्योंकि यहाँ तक का मेरा फ्यूज़ इज़ ओके है और इग्निशन का की बैरल बढ़िया मूवमेंट कर रहा है, बैटरी इज़ गुड है, फ्यूज़ की कंडीशन गुड है और फ्यूज़ भी जो 30 एम्पीयर पे वो पूरा सप्लाई आ रहा है। तो अब मेरे को नेक्स्ट जो स्टेप करना है, जब भी कोई स्टार्टिंग से रिलेटिव गाड़ी आए तो इस तरीके से स्टार्टिंग का प्रॉब्लम चेक करना है। अब थर्ड मेरा जो रहेगा सेल्फ पे इग्निशन की बैरल से जो स्विच से सप्लाई आ रही है, वो स्विच पे सप्लाई देखने की इग्निशन की से स्टार्टर मोटर के जो स्टार्टर स्विच है, सोलोनाइड स्विच है, उस पर सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो उस पर जो 8 नंबर का जो नट होता है छोटा,
और बड़ा वाला 13 पे तो एनी टाइम में वो रहेगा, क्या बोलते हैं उसको, सप्लाई रहेगा। और 8 पे स्विच पे सप्लाई रहेगा। तो स्विच पे कब आएगा, इग्निशन क्रैंक करेंगे तब आएगा। तो वहाँ पर एक बार सप्लाई चेक करके देखते हैं अपन। सप्लाई चेक करना है। जो ये सोलोनाइड वाल्व है, ये 8 नंबर का जो नट लगा हुआ है, और उधर 13 नंबर का जिसमें कंटिन्यू सप्लाई रहेगा, पावर रहेगा। तो इस 8 नंबर के स्विच पे मेरे को प्रोब लगाना है, रेड प्रोब लगाना है। और दूसरा मेरा नेगेटिव टर्मिनल पे लगाना है। तो मैं इसके एक बार प्रोब को 8 नंबर पे लगाऊंगा, लगा के रखो। और इधर से मैं नेगेटिव टर्मिनल पे लगा लेता हूँ। तो क्रैंक करो, क्रैंक करो। जैसे ही अपन क्रैंक करेंगे तो वोल्टेज आना चाहिए। वापस से अगेन करो। तो मेरा कंटिन्यू वोल्टेज आ रहा है। इसका मतलब मेरा पावर सप्लाई का प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर स्विच से जो सप्लाई आ रहा है वो कंटिन्यू आ रहा है। बस वापस अगेन करो, क्रैंक करो। तो आप देख सकते हो मेरा पावर सप्लाई पूरा कंप्लीट आ रहा है। तो यहाँ पर मेरा पावर सप्लाई आ गया है। इसका मतलब मेरा इग्निशन की बैरल से जो स्विच से सप्लाई आना चाहिए वो सोलोनाइड स्टार्टर मोटर के सोलोनाइड पे आ रहा है। तो जो मेरा फॉल्टी है इसके अंदर वो स्टार्टर मोटर है। तो आपको मैं न्यू स्टार्टर मोटर इसमें इंस्टॉल करके उसका स्टार्ट करके चेक करवाऊँगा। तो न्यू स्टार्टर मोटर मैंने ले लिया है, क्योंकि मेरा जो फॉल्ट है सप्लाई से रिलेटिव कुछ भी नहीं है। तो ये 4000 का मेरा स्टार्टर मोटर है। तो इसको मैं एक बार कंप्लीट निकाल के न्यू इंस्टॉल करूँगा। और उसके बाद मैं आपको गाड़ी का भी स्टार्टिंग करके चेक करवाऊँगा। तो स्टार्टर मोटर मेरे को चेक करना है। स्टार्टर मोटर निकालना है मेरे को। तो मैंने न्यू स्टार्टर मोटर ले लिया है। तो आपको कंप्लीट इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, क्योंकि जो मेरा फॉल्ट है वो स्टार्टर मोटर का है। तो जब भी आपके पास गाड़ी क्रैंक ना करे तो सबसे पहले किस स्टेप बाय स्टेप मैंने जो बताया है वैसे काम करना है। और फिर जो फॉल्ट हो, फॉल्ट जो पार्ट्स का निकले वो चेंज करना है। तो मैं इसको कंप्लीट रिप्लेस करके आपको वीडियो में दिखाऊंगा। और जो मैंने जो पावर सप्लाई का चेक करने का जो आपको बताया था, तो इसके अंदर मैं आपको एक बार वापस से अगेन एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये वाला जो 13 का जो नट रहेगा ये कंटिन्यू पावर सप्लाई रहेगा। और ये जो 8 नंबर का नट मैंने क्रैंक करके जो वहाँ पे दिखाया था, ये जो इग्निशन की से पावर जाएगा मेरा सोलोनाइड को। ये मेरा सोलोनाइड है, इस पर आएगा तब जाके मेरा ये इसमें जो मैकेनिज़्म है वो वर्किंग करेगा। तो इस पर सप्लाई आना ज़रूरी है। तो सप्लाई जैसे ही मेरा प्रॉपर आएगा, मेरा गाड़ी क्रैंक करेगा और गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा। तो इस पर मेरा सप्लाई आ रहा है, लेकिन ये जो इसका मैकेनिज़्म है ये वर्किंग नहीं कर रहा। तो फॉल्टी इसके अंदर मेरा स्टार्टर मोटर है। तो आपको मैं कंप्लीट रिप्लेस करके गाड़ी को व्हीकल को स्टार्ट करके फिर वीडियो में अगेन दिखाऊंगा। तो वीडियो में बने रहिए। मोटर मैंने रिप्लेस कर दिया है, आप सकते हो, निकाल लिया है मैंने। तो न्यू मोटर जो मैंने इंस्टॉल किया है, आप देख सकते हो इसमें काफ़ी डस्ट वस्ट, काफ़ी हालत ख़राब हो गई है। तो जल गया है, थोड़ा बैड स्मेल भी आ रहा है इसमें। यहाँ से होल से कुछ कार्बन वगैरह निकल रहा है। तो ये मेरा मोटर ख़राब है। और ये दूसरा मैंने न्यू रिप्लेस कर दिया है, वो भी मैं दिखा देता हूँ आपको। नया वाला मोटर इंस्टॉल कर दिया है। थोड़ा इधर से दिख नहीं पाएगा, ऐसे देख सकते हो। नया मोटर रिप्लेस कर दिया है, ऐसे नहीं दिख पा रहा है आपको। नया ब्लो मोटर मैंने रिप्लेस कर दिया है, इधर से देख सकते हो। तो गाड़ी को क्रैंक करेंगे एक बार और गाड़ी को चेक करेंगे कि मेरा प्रॉब्लम रिजॉल्व हुआ या नहीं हुआ। तो मैं गाड़ी के अंदर आ गया हूँ और अपन चेक करेंगे एक बार। थोड़ा सा वीडियो को मैं इधर कर लेता हूँ। तो गाड़ी का क्रैंक करेंगे और चेक करेंगे। तो आप देख सकते हो मेरा गाड़ी नॉर्मल स्टार्ट हो गया है। वापस अगेन दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो मेरा गाड़ी नॉर्मल स्टार्ट हो गया है। तो आप जब भी कोई भी गाड़ी आए जिसमें स्टार्टर मोटर सेल्फ ना ले गाड़ी, तो कैसे चेक कर सकते हैं वो इस तरीके से चेक कर सकते हो आप। प्रोसेस टू प्रोसेस फ्यूज चेक करना है, बैटरी का वोल्टेज चेक करना है, इग्निशन की का मोमेंटिंग चेक करना है, दूसरा डिस्प्ले में चेक करना है कि मेरा इंस्ट्रूमेंट पैनल में कुछ लाइट आ रहा है नहीं आ रहा, दूसरा बैटरी की कंडीशन चेक करनी है। और जो इग्निशन की बैरल से मेरा जो इग्निशन की है, यहाँ से जो सप्लाई सोलोनाइड स्विच भी जा रहा है स्टार्टर मोटर का, वो जा रहा कि नहीं जा रहा, वहाँ सप्लाई चेक करना है। अगर सप्लाई जा रहा है फिर भी मूवमेंट नहीं कर रहा है तो आपका सप्लाई जा रहा है मूवमेंट नहीं कर रहा तो आपका सेल्फ का प्रॉब्लम है। एक दूसरे तरीके से भी हम चेक कर सकते हैं, जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि आप गाड़ी को जैसे ही फर्स्ट सेकंड गियर में डाल के अगर थोड़ा रनिंग करके धक्का मारोगे तो गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा, आपका स्टार्टर मोटर ख़राब होगा। तो ये चीज़ें आप चेक करके कंफर्म कर सकते हो कि मेरा स्टार्टर मोटर ख़राब है या मेरा बैटरी ख़राब है या मेरा वायरिंग से रिलेटिव फॉल्ट है या मेरा फ्यूज़ का फॉल्ट है या मेरा की बैरल का फॉल्ट है। तो ऐसे तमाम जितने भी चीज़ें हैं ETC वगैरह जो सारा देख सकते हो आप इसमें कैसे। तो मैंने आपको
जो गाड़ी सेल्फ ना ले या स्टार्ट ना हो उस गाड़ी पे कैसे डायग्नोज करना है, बिल्कुल सो सिंपल तरीके से मैंने बताया है। और जितना हो सके मेरा नॉलेजेबल है, जितना मैं ये अब तक मैंने जो मेरा लाइफ में मैंने किया है डायग्नोज वगैरह, उस प्रोसेस के अकॉर्डिंग मैंने बताया कि कैसे आप प्रोसेस टू प्रोसेस चेक कर सकते हो। तो इस प्रोसेस में कि वो ऐड और करना था कि मेरे को धक्का मार के स्टार्ट करना था, पर सबसे बढ़िया इतनी मेहनत करनी नहीं है कि हो सकता है कितने बंदे ना हो। तो सबसे अच्छा मल्टीमीटर को सेट करना है वोल्टेज के ऊपर, और वोल्टेज करना है एक बंदे को बोल के क्रैंकिंग करवानी है। तो सीधा सिंपल फ्यूज टू फ्यूज चेक करके बिना हेडेक के आप गाड़ी को चेक कर सकते हो। तो आपको कैसे स्टार्टर मोटर पे सप्लाई चेक करना है, तो कैसे कंफर्म हो गया है मेरा कि ये स्टार्टर मोटर ही प्रॉब्लम है, तो मैं गाड़ी को बाहर से का व्यू भी दिखा देता हूँ कि मेरा गाड़ी स्टार्ट हो गया है। तो एक बार बाहर का व्यू दिखा देता हूँ वापस अगेन से मैं आपको। आप देख सकते हो मेरा गाड़ी रनिंग है, तो मेरा प्रॉब्लम रिजोल्व हो गया है। तो ऐसे आप कोई भी प्रॉब्लम हो जो कभी सेल्फ ना ले तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूले, ताकि मैं आपके कमेंट्स वगैरह देख के, और कमेंट्स करें तो कमेंट को देख के मैं आपको थोड़ा सा मेरे को भी फील हो कि हाँ कि वीडियो में मैं कुछ लग रहा है कि तुम आपको नए से नए वीडियो डाल सकूँ। तो थैंक यू दोस्तों, चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।